है गाइस। तो अभी मॉर्निंग का टाइम है। अभी मैंने फेस वॉश किया है, पपीता लगाया था। बहुत ज़्यादा हिचकी आ रही थी तो मैंने सोचा आपके साथ ब्लॉग शेयर करूं, क्योंकि आपको तो पता है। तो चलो मैं थोड़ा काम निपटा लेती हूँ, बट हिचकी गाइस। तो जस्ट फेस वॉश किया और हिचकी आने लगी। तो मैं अपना काम निपटा रही हूँ 11 बजने से पहले, ताकि जल्दी से काम हो जाए। बहुत ज़्यादा हिचकी आ रही है। आई डोंट नो क्या खा लिया था मैंने शहरी में, अब हिचकी आ रही है। चलो ये तो चलता रहेगा, हम अपना थोड़ा बहुत काम निपटा लेते हैं। हिचकी यार, ये हेयर जो है ना बहुत हैवी हो चुका है। ये रहता ही नहीं है ऐसे। और मैं शहरी में बहुत हल्का फुल्का नाश्ता करती हूँ, फिर भी ये हिचकी देखो। और इफ्तार में भी जस्ट नाश्ता ही लेती हूँ, लाइक फालूदा हो गया, या फिर कभी कभी हलीम मंगवा लेती हूँ, ऐसा कुछ। ज़्यादा हैवी नहीं लेती हूँ नाश्ता, फिर भी पता नहीं कहाँ से हिचकी आ जाती है। तो चलो थोड़ा बहुत से
क्या है ना, फास्टिंग में तो हम पानी भी नहीं पी सकते हैं, तो अभी हमें लगातार हिचकी होती रहेगी और हमें सहनी भी पड़ेगी। तो कर सकते हैं कुछ नहीं। इसकी जो बात है, कुछ करने का भी मन नहीं करता। हाय हिचकी। हिचकी का क्या करें हम, बहुत ज्यादा हिचकी आ रही। मैं भी आई कपड़े डाल के, बाहर में बात करते हैं, ठीक है। मेरी हिचकी चल गई है। हाय गाइस, अभी नहा लिया और ऑलमोस्ट नाइट हो चुकी है और हमें भी हिचकी चालू है। मतलब नहाने के बाद थोड़ी देर, मतलब नहाने से पहले थोड़ी देर हिचकी चली गई थी, तो फिर से मैं ये कुछ मंचूरियन टाइप लेकर आई हूँ। तो मैंने एक उसमें से क्या खाया पता है, मैं आपको दिखाती हूँ। तो वो खाया ना कि तुरंत हिचकी स्टार्ट हो गई। मैं पहले निकाल लेती हूँ, जो कि अभी भी पाउच में है। सो तो मैंने ये खाया तुरंत हिचकी स्टार्ट हो गई। पता नहीं क्यों आज पूरा दिन हिचकी हिचकी हिचकी, पता नहीं कौन याद कर रहा है। तो मैं निकाल लेती हूँ, फिर हम खाना स्टार्ट करते हैं। क्योंकि मुझे ना हिचकी आ रही है बहुत जोर से। बहुत गर्म है। थोड़ा ही खाया जाएगा, दूसरे प्लेट में बाउल में निकाल लेंगे। ये तो बहुत ज्यादा है नहीं।
बहुत ज्यादा है ये तो। इसकी ये लगातार आ रही है। इसमें निकाल लेते हैं थोड़ा सा। बहुत ज्यादा इसकी आ रही है गाइस। एंड लगातार you see God, ये सलाद माँ ready to eat. बहुत सारे लोग ऐसा बोलते हैं कि मैं लेफ्ट हैंड से खाती हूँ, बट ऐसा है नहीं। जैसे कि कैमरे की खूबी है ये, मतलब कि इसका जो कैमरा है ना वो इस तरफ होता है ना, तो लेफ्ट हैंड को राइट हैंड बताता है और राइट हैंड को लेफ्ट हैंड बताता है। सो ऐसा कि कुछ भी नहीं है। सो आप अभी देख सकते हो मैं ये राइट हैंड से खा रही हूँ, बट आपको ऐसा लगेगा कि मैं लेफ्ट हैंड से खा रही हूँ। क्यों? बिकॉज ऑफ कैमरा। ओके, सो डजंट मीन के मैं लेफ्ट हैंड से खाती हूँ, ठीक है। सो बहुत सारे ऐसे कमेंट्स मैंने लिखे जिसमें लिखा है कि आप लेफ्ट हैंड से खाते हो, मैं राइट हैंड से ही खाती हूँ। तो आपको ऐसा लगता है? And I like noodles, Chinese. Yum. योगा मैट भी सारी है खाने के बाद। तुरंत तो नहीं, बट हाँ थोड़ा आराम करूँगी, फिर वार्म अप करूँगी और फिर वर्कआउट करूँगी। अभी भी राइट हैंड से ही खा रही हूँ। आई डोंट, आपको ऐसा लगेगा लेफ्ट हैंड से, बट ऐसा होता नहीं। और आजकल यार पता नहीं, मेरे स्कूल में मुझे कुछ मेकअप लगाने का ज़्यादा मन नहीं होता है। कहीं बाहर जाती हूँ तो थोड़ा बहुत कर दूँ, बट घर में ऐसे ही रहती हूँ। तो इसलिए मैं ज़्यादा आपके साथ ब्लॉग भी नहीं शेयर कर रही हूँ। आई होप कि आपको अच्छा लगे ये ब्लॉग। मैं मिर्ची चल गई ऑलमोस्ट। और यार गर्मी इतनी ज़्यादा है ना, मैं सारे फ़ैन ऑफ करके अपना थोड़ा बहुत वर्कआउट करती हूँ। जिससे क्या होता है ना कि पसीने के साथ अपना फैट भी पिघलता है, तो सारा फैट पिघल जाए इस वजह से मैं अपना वर्कआउट जो है ना सारे फैन ऑफ करके करती हूँ। बहुत मज़ा आता है। हाँ, सो गाइस ये नूडल्स के साथ आना है, इसमें
यही खाया था मेरा जब मुझे क्या है बहुत अच्छा लगता है। पता नहीं किसका बनता है, आई थिंक सो ब्रेड का होगा। मस्त लगता है। ये सलाद है पूरा, ये भी सलाद ही है, बट पता नहीं किस चीज़ का बनता है। बहुत मस्त लगता है और इससे बहुत जल्दी हिचकी भी आ जाती है। नहीं खाया जाता है, पता नहीं मन ही नहीं है कुछ खाने का। ये सेवैया भी आती है साथ, मतलब सब कुछ मिक्स मसाला आता है। चलो गाइस फिर इंशाल्लाह नए वीडियो नए ब्लॉग नए ट्यूटोरियल के साथ, तब तक के लिए बाय, अल्लाह हाफिज़।